Good morning, student. Welcome back in your social science class. In previous video, we have learned about election and importance of election and universal adult franchise, principles of universal and franchise, and different political parties and the characteristics of political party and party system. Now, today we are studying about political parties in India, importance and role of opposition. So, students. What is political party and what is the important political party in India in election and importance of political party and role of oppositions. So in India, some major political parties come into existence. Therefore, independence. After independence, the election commission was formed. In India, political party are organized and registered by it. Political parties in India are three types. This means three types of political parties is important for election. Without political parties, election will be not possible. So students, we talk about the election political parties. First of all, we talk about the national political party. There are three types of political party: national political party, state political party, and registered political party. Now we talk about the national political party. What is national political party? At the time of parliamentary election in the year 2004, six political parties were merged as the national political party. There are the Indian National Congress, the Bharatiya Janata Party, the Bahujan Samajwadi Party, the Communist Party of India, and the Communist Party of India, and the National Congress Party. The party symbols of national parties are uniform in the whole country. A party is national party. It does not mean that it will be have equal property. The influence of national parties varies from the state to state to be recognized as the national political party. At any day, one of the following conditions should be fulfilled. It means ki those party, यानी कि जो party national party बनना चाहती है, उसको कुछ conditions fulfill करनी होती है, उसके बाद ही वो national political party कहलाएगी. And some requirements of for these political party are any political party which obtains at least 6% vote in the election of parliament or state legislative assembly, or if any political party obtain at last 2% of the total states of the parliament, and these options should be in a minimum 3 states, these parties will be considered as a national political party. यानी कि उसको 6% vote जो वो elections में चाहिए parliament, चाहे वो parliament के elections हो, चाहे वो state legislative assembly के elections हो, फिर उस political party को कम से कम 2% of total states में जो है अपना position बनानी होती है, और उसको कम से कम 3 state में अपना stand करके रखना होता है, जब जाकर ही political party, national political party के रूप में सामने आती है. Now we talk about the state political parties. As you know कि state political party नाम है तो आपको समझ ही आ रहा, state political party वो party जो state तक ही सीमित है. For example, at the present of the parliamentary election in the year 2004, there was 36 regional parties in India. यानी कि 36 regional parties जो थी वो इंडिया में थी. They are recognized for one or more than one state. एक से दो से ज़्यादा states में ये नहीं होती है. There are election symbols are received in these states. For example, Shiromani Akali Dal in Punjab and Telugu Dharma is in Andhra Pradesh are the religious parties. A party can be recognized as a state party if it obtains 6% vote in the related state legislative election or parliamentary election, or it obtains 3 seats in legislative states. Parties are known as the religious parties. ऐसी parties जो 6% vote लेती हो और वो उस पर्टिकुलर स्टेट में जिसमें वो फॉलो कर रही है या जिसमें वो लीड कर रही है, उसमें उसे सीट्स मिलना जरूरी होती है, जब ही जाकर वो रिलीजियस पार्टी कहलाती है. नाउ स्टूडेंट्स, वी टॉक अबाउट द रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज. दोस पार्टी आर रजिस्टर्ड, दैट कॉल रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज.
more than 750 parties are registered in the election commission. इलेक्शन कमीशन इज अ हैड, आपको पता ही है, इलेक्शन कमीशन जो है उसमें उसका रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है और इंडिया में 750 ऐसी पार्टीज है जो इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड है. फॉर एग्जाम्पल द गोंडवाना इलेक्शंस एंड सच लाइक भारतीय जनशक्ति पार्टी आर रजिस्टर्ड एज पॉलिटिकल पार्टी ड्यूरिंग द इलेक्शन. सच रजिस्टर्ड पार्टीज डू नॉट गेट टाइम स्लॉट ऑन रेडियो ऑन टेलीविजन. देयर इलेक्शन सिंबल्स are not received at the interstate. Their influence in the to be limited area, यानी कि limited area में ही उनका जो है वो वर्चस्व होता है. Some registered parties merge themselves with the other parties if required or from a support, यानी कि जो political parties होती वो merge हो जाती किसी और party के साथ requirement on form a support party, यानी कि कोई separate party होती है और वो उसमें जाकर merge हो जाती है in case of the difference of opinions, यानी कि जब दोनों के opinions अलग हों या कोई मतभेद होता है तब parties merge भी हो सकती है और अलग भी हो सकती है. Such parties are generally the result of the desire and influence of the president of the party. Now students, we talk about importance of parties, very important, क्योंकि जो political parties होते हैं उसका अपना एक महत्व होता है, क्योंकि जो election हमारे इंडिया में हम देख रहे हैं, जो constitution है, जो democracy है, इस सब को run करने के लिए जो different characters हैं या different organs हैं वो important होते हैं, और उसी में political party और political party के क्या importance होते हैं वो हम जानेंगे. So the party system makes democratic rule पॉसिबल, यानी कि जो डेमोक्रेटिक रूल है उसको पॉसिबल कौन करेगा, पॉलिटिकल पार्टीज करेगी. इन द मॉडर्न एज द वर्क ऑफ गवर्नमेंट इज डन विद द हेल्प ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज. दे हेल्प गवर्नमेंट मेक पॉलिसीज, विद देयर हेल्प इट ऑल्सो बिकम्स ईजियर टू ब्रिंग चेंजेस इन द पॉलिसीज, यानी कि जो गवर्नमेंट पॉलिसीज बनाती है या कॉन्स्टिट्यूशन में कोई अमेंडमेंट हो या फिर कोई सुधार करना हो तो वो भी पॉलिटिकल पार्टीज के माध्यम से होता है. जब इन विषयों पर संसद में पार्लियामेंट में चर्चा होती है तो इनमें सुधार किया जा सकता है, क्योंकि वी नो वे कॉन्स्टिट्यूशन इज फ्लेक्सिबल और हम उस कॉन्स्टिट्यूशन में कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज जो हमारे राइट्स उसके अंतर्गत चेंजेस भी कर सकते हैं, या गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी होती है उसमें भी हम बदलाव कर सकते हैं, तो वो सब बाय पॉलिटिकल पार्टी ही पॉसिबल हो सकता है. ड्यू टू द पार्टी सिस्टम द गवर्नमेंट बिकम वेलफेयर नाइज्ड एनी वोट इन द इंटरेस्ट पीपल्स, यानी कि जो पॉलिटिकल पार्टीज होती है वो पब्लिक इंटरेस्ट पे वर्क करती है, और जो गवर्नमेंट है वो तभी सक्सेस हो सकती है जब वो इन सब इश्यूज पर वर्क करे. द डिजायर एंड एक्सपेक्टेशन ऑफ द पब्लिक रीच द गवर्नमेंट थ्रू दैम. दे इम्पोर्ट पॉलिटिकल एजुकेशन ऑन टू पीपल. एवरीबडी गेट एन opportunity to become a part of the government through these parties. Public parties, political parties protect the independence of citizen. They establish the unity of the nation. और जो political parties होती है वो हमारे जो citizens हैं उनके rights को protect करती है, हमारी independence को protect करती है, हमारी बात को, हमारे जो rights हैं उनको वहाँ तक पहुँचाती है, हमारे विचारों को वहाँ तक पहुँचाती है, और इसी से democracy success हो पाती है. So it's mean they establish the unity between the citizens and they link between the judiciary, they link between the judiciary with the people. तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम political parties के माध्यम से वहाँ तक government तक पहुँचा सकते हैं. तो ये जो political parties है they are very important in election and democracy in constitution. Now we talk about the importance of political party. यानी कि जो पॉलिटिकल पार्टीज है उसका क्या इंपॉर्टेंट होता है. पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो अपने आप में बेस्ट है ही. द इंपॉर्टेंस ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज इन डेमोक्रेसी कैन बी स्प्रेड ऑफ द फॉलोइंग वेज. फर्स्ट इज फॉर्मेशन ऑफ द एक्सप्रेशन ऑफ द पब्लिक ओपिनियन इज पॉसिबल ओनली थ्रू द पॉलिटिकल पार्टीज. द पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्गेनाइज मेनी कॉन्फ्रेंस
फ्रॉम द फॉर्मेशन ऑफ द पब्लिक ओपिनियन, यानी कि पब्लिक ओपिनियन को जानने के लिए वो कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करती है, वो बहुत सारे सोशल वर्क के काम करती है, या फिर बहुत सारे ऐसे काम करती है जिससे जनता जो होती है वो उसके वेलफेयर के लिए काम हो और पब्लिक जो है वो उनसे अपने ओपिनियन शेयर कर सकें। एट प्रेजेंट एडल्ट फ्रेंचाइज इज अडॉप्टेड बाई द मोस्ट ऑफ द कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड। पार्टीज यानी कि जो पार्टीज हैं बहुत सारी कंट्रीज में यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज जो है वो अडॉप्ट किया हुआ है। दैट द कैंडिडेट्स फ्रॉम देयर पार्टीज एंड कैंपेनिंग फॉर देम, और जो पार्टीज होती है वो अपने कैंपेनिंग के माध्यम से अपनी पार्टी का प्रचार प्रसार करती है। टुडे इन डेमोक्रेटिक रूलिंग सिस्टम अपोजिशन पार्टीज आर इन एसेंशियल, और इस डेमोक्रेटिक सिस्टम में जो अपोजिशन पार्टीज होती है और जो पॉलिटिकल पार्टीज होती है वो उनका होना जरूरी है। जब तक पार्टीज ही नहीं होगी तो फिर कैसे इलेक्शन संभव हो पाएगा। पार्टीज इन द मेजोरिटी और अपोजिशन पार्टीज हैव इक्वल इंपॉर्टेंस इन द डेमोक्रेसी लाइक पार्टीज एंड मेजोरिटी, यानी कि जो पॉलिटिकल पार्टी है चाहे वो मेजोरिटी हो चाहे वो अपोजिशन पार्टी हो, बोथ आर इक्वल इन फ्रंट ऑफ डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी के सामने दोनों ही बराबर है। Now students will study about role of opposition. It is very important because opposition का अपना एक work होता है, जो party majority पा लेती है वो government form करती है, और those party do not get majority, जिसे majority नहीं मिलती है वो opposition party की category में आती है, और जब तक opposition party नहीं होगी तब तक government सही work नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वही उसे check करते हैं और उसकी policies को check कर उन्हें जो संशोधन करना होता है, जो सुधार करना होता है वो opposition party के माध्यम से किया जाता है। After the general elections among all the political parties, the parties with the majority or coalition of parties from government or become the ruling party, and the parties which do not get majority is called the parties of opposition. So it's simple कि जो पार्टी मेजोरिटी पा लेती या कोलिशन गवर्नमेंट फॉर्म करती है, मर्ज होती है तो गवर्नमेंट फॉर्म करती है, और दैट पार्टी इज कॉल्ड रूलिंग पार्टी, और दोज पार्टी डज नॉट गेट मेजोरिटी इज आर कॉल्ड द ऑपोजिशन पार्टीज। द पार्टीज विच हैव गेन्ड अ मेजोरिटी फॉर्म द गवर्नमेंट, द ऑपोजिशन पार्टी की चेक ऑन द गवर्नमेंट, और वो गवर्नमेंट के वर्क्स को चेक करती है। इन अ पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी द पब्लिक डू नॉट कीप द वर्क ऑफ गवर्नमेंट अंडर द डायरेक्ट कंट्रोल, दिस इज डन बाय द ऑपोजिशन पार्टी, यानी कि हम अपने डायरेक्ट ओपिनियन वहां नहीं पहुंचा सकते, बट बाय ऑपोजिशन पार्टी वी कैन डू इट, हम लोग इसे संभव कर सकते हैं, हमारी बात को ऑपोजिशन पार्टी वहां तक पहुंचाती है और गवर्नमेंट उसके अकॉर्डिंग वर्क करती है। इन अवर पार्लियामेंट्री बेस्ड डेमोक्रेटिक कंट्री द रूलिंग पार्टी एंड द ऑपोजिशन आर माउंटेड टू वर्क फॉर द पब्लिक वेलफेयर विद अल्टरनेट्स ड्यू टू द एक्टिव रोल ऑफ द ऑपोजिशन पार्टीज इन द पार्लियामेंट एंड लेजिस्लेचर, यानी कि जो पीपल्स हैं वो अपने वर्क्स को या अपने जो ओपिनियंस हैं उनको वहां तक पहुंचा सकते हैं, और गवर्नमेंट का राइट्स है कि वो पब्लिक वेलफेयर के लिए और लोगों के कल्याण के लिए काम करें। द ऑपोजिशन पार्टीज इन पार्लियामेंट एंड लेजिस्लेटिव असेंबलीज ऑल्सो सजेस्ट न्यू पॉलिसीज एंड फंक्शंस, और जो ऑपोजिशन पार्टीज होती है वो कुछ नए सजेशंस और कुछ फंक्शंस और कुछ ऐसी पॉलिसीज जो गवर्नमेंट को करनी चाहिए उसके लिए वो सजेशन देती है। इफ इट करेक्ट, अगर जो उनको ठीक लगता है तो वो पॉलिसीज फंड्स में आती है और वो फिर अप्लाई भी होती है। द गवर्नमेंट परफॉर्म्स द रिप्रेजेंटेटिव्स विद मोर अलर्ट्स ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ लिबरलाइजेशन एंड डिसेशन, द अपोजिशन कोऑपरेट्स टू रिमूव द डिफेक्ट्स ऑफ लॉ ड्यूरिंग द सेशन ऑफ लेजिस्लेचर एंड पार्लियामेंट ऑफ द रोल of the opposition become more important. जब parliament में या फिर legislative assembly में जो sessions होते हैं, चाहे वो question hour हो चाहे फिर वो law making sector हो, इन सब में opposition party का अपना एक important role होता है। The opposition prepares the government by asking question in the house. जो question hour होता है उसमें question opposition जो है वो government से ask करता है और वो उसके कामों के लिए उससे जवाब मांगता है। These are thus the opposition establish its efficiency before the public and its place and the mistakes and the weakness of government before them.
It complains the government to rectify its mistakes by the policies and action of the government. The government gets influenced by the propaganda and acts on the opposition. So students, now I hope you understand this topic well.